नमस्कार मित्रों, हमारे YouTube चैनल एस्ट्रोलॉजी वर्ल्ड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि बिल्ली का रास्ता काटना शुभ है या अशुभ। हम जब भी किसी कार्य से बाहर निकलते हैं और हमारे सामने से अगर बिल्ली रास्ता काट देती है तो निश्चित रूप से हम ये मान लेते हैं कि हमारे काम में विघ्न आ गया। हम रुक जाते हैं, थोड़ा सोचने लगते हैं, फिर आगे निकलते हैं। और ज्यादातर ऐसा होता भी है कि हमारे कार्य में विघ्न हो ही जाता है। तो मित्रों, मैं आपको ये बता रहा हूं कि कब ये शुभ होता है और कब ये अशुभ होता है। हम किसी कार्य से बाहर जा रहे हैं और बिल्ली अगर बाएं से चल के दाहिने की तरफ चली जाती है, बाएं से निकल के दाहिने की तरफ रास्ता हमारा काट देती है, तो निश्चित रूप से ये अशुभ हो जाता है। और अगर दाहिने से बाएं की तरफ जाती है तो अशुभ नहीं है। आपको सोचने की जरूरत नहीं है, चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप अपने आप आगे निकल जाए। एक्चुअली बिल्ली के अंदर से नेगेटिविटी निकलती है, नेगेटिव ऊर्जा निकलती है, जो बहुत देर तक उस स्थान पे जमी रहती है। लेकिन जब वो बाएं से दाएं की तरफ जाती है तो ये जो ऊर्जा बहुत देर तक रहती है, और दाहिने से बाएं की तरफ गई तो ऊर्जा नहीं निकलती। तो चिंता की कोई बात ही नहीं है। अब हम आपको बता दें कि अगर बिल्ली आपके बाएं से दाहिने चली जाए तो आपको क्या करना है। आप तुरंत रुके, गणेश जी को याद करें, गणेश जी को मन ही मन प्रणाम करें, और फिर विघ्नहरण मंगल करण श्री गणपति महाराज, प्रथम निमंत्रण आपको पूर्ण करियो काज। भगवान को उसमें निमंत्रण दे दीजिए, उनको सौंप दीजिए और बस आप अपने कार्य में चले जाइए। तो कुछ भी डरने की बात नहीं है मित्रों, बस आप इसे याद रखिएगा और अपने कार्य में निकल जाइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, आइकन बेल को दबा दीजिए, जिससे हमारी महत्वपूर्ण वीडियो जो है वो ऑटोमेटिक आपके पास चली जाए। नमस्कार।